अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीखेंगे कि सिंगुलर नाउन को प्लूरल में कैसे चेंज करें। हाउ वी चेंज सिंगुलर टू प्लूरल। इसका रूल नंबर 1 ये है कि इफ़ अ नाउन एंड्स इन अ लेटर ओ और हिसिंग साउंड एस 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 सी एच एस एच एक्स जेड देन एड ई एस टू चेंज टू प्लूरल। कोई भी नाउन ओ या हिसिंग साउंड पर एंड हो तो हम फिर ऐड करेंगे ई एस है, प्लूरल करेंगे। जैसे एग्जांपल मैंगो, ई एस लगाई मैंगोज, क्लास ई एस लगाई क्लासेस, बॉक्स ई एस लगाई बॉक्सेस, बुरश ई एस लगाई बुरशेज, हीरो ई एस लगाई हीरोज, एट्सेट्रा।